लड़का अपने गार्ड के साथ लिफ्ट में जाता है। तभी एक लड़की लिफ्ट में आती है। तभी लिफ्ट फुल हो जाता है। लड़की लड़के को धक्का दे देती है और बाय बाय बोलकर लिफ्ट लेकर चली जाती है और ऑफिस में आकर डांस करने लगती है। तभी लड़का वहाँ आता है। लड़की उसे देखकर छुपने लगती है। तभी लड़का आता है और बोलता है, अच्छा आप यहाँ छुप रही हो लड़की। उसे वहाँ से फुसलाकर भाग जाती है। लड़की ऑफिस में ही साइकिल लेकर आ जाती है। लड़की इशारा करती है कि इसमें लाया है। लड़का बोलता है, तुम लोग पगला गए हो क्या? दूसरा लड़का बोलता है, थोड़ा कम बोलो तुम। तभी लड़का डर के मारे उन लोगों को फुसलाने लगता है। लड़की को ये भी नहीं पता है कि असली सीईओ कौन है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।